हरे भरे पहाड़ों के बीच एक सुंदर जंगल था जिसका नाम था सुंदरवन। इस जंगल में कई तरह के जानवर रहते थे। शेर, हाथी, बंदर, खरगोश, हिरण और रंग बिरंगे पक्षी। जहाँ हर जानवर बात करता था और मिलजुल कर रहता था। इस जंगल में एक छोटा सा खरगोश रहता था जिसका नाम था चीकू। चीकू बहुत ही दयालु और समझदार था। वह हमेशा दूसरों की मदद करता था, इसलिए जंगल के सभी जानवर उसे बहुत पसंद करते थे। उसी जंगल में एक बंदर भी रहता था जिसका नाम था टिंकू। टिंकू बहुत ही शरारती था और अक्सर दूसरों का मजाक उड़ाता रहता था। एक दिन सुबह चीकू नदी के किनारे एक गाजर ढूंढ रहा था। तभी उसने देखा कि एक छोटा हिरण का बच्चा रो रहा है। चीकू उसके पास गया और प्यार से पूछा, तुम क्यों रो रहे हो? हिरण के बच्चे ने कहा, मैं रास्ता भूल गया हूँ और मुझे अपने घर का रास्ता नहीं मिल रहा। चीकू तुरंत बोला, डरो मत, मैं तुम्हें घर तक छोड़ दूंगा। दोनों धीरे धीरे चलते हुए जंगल के रास्ते से गुजरे और थोड़ी देर बाद हिरण का घर मिल गया। हिरण की माँ बहुत खुश हुई और उसने चीकू को धन्यवाद दिया। पास ही पेड़ पर बैठा टिंकू बंदर ये सब देख रहा था। वह हंसते हुए बोला, तुम हर किसी की मदद क्यों करते रहते हो? इससे तुम्हें क्या मिलता है? चीकू मुस्कुराया और बोला, मदद करने से दिल को खुशी मिलती है, वही सबसे बड़ा इनाम है। टिंकू ने सिर हिलाया और कहा, मुझे तो इसमें कोई फायदा नहीं दिखता। कुछ दिन बाद जंगल में तेज आंधी आई। पेड़ जोर जोर से हिलने लगे और टहनियाँ टूटने लगी। टिंकू एक ऊंचे पेड़ पर बैठा था, लेकिन तेज हवा के कारण वह फिसलकर नीचे गिर गया। उसके पैर में चोट लग गई और वह दर्द से चिल्लाने लगा, कोई है, मेरी मदद करो। उसी समय उधर से चीकू गुजर रहा था। उसने आवाज़ सुनी और तुरंत टिंकू के पास पहुंचा। तुम्हें क्या हुआ? चीकू ने पूछा। टिंकू ने दर्द से कहा, मैं गिर गया हूँ, मेरे पैर में बहुत दर्द हो रहा है। चीकू ने बिना देर किए उसे सहारा दिया और धीरे धीरे जंगल के डॉक्टर भालू के पास ले गया। डॉक्टर ने उसके पैर पर पट्टी बांधी और आराम करने को कहा। टिंकू को बहुत आश्चर्य हुआ। उसने कहा, मैं तो हमेशा तुम्हारा मजाक उड़ाता था, फिर भी तुमने मेरी मदद की। चीकू मुस्कुराया और बोला, दोस्ती का मतलब ही है मुश्किल समय में साथ देना। उस दिन के बाद टिंकू बदलने लगा। वह अब दूसरों का मजाक नहीं उड़ाता था और ज़रूरत पड़ने पर मदद भी करता था। कुछ समय बाद जंगल में गर्मी बहुत बढ़ गई और नदी का पानी कम होने लगा। सभी जानवर परेशान हो गए। जंगल के राजा शेर ने सभा बुलाई और कहा, अगर हमने जल्दी कोई उपाय नहीं किया तो पानी की बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। तभी चीकू ने कहा, अगर हम सब मिलकर एक छोटा तालाब खोद दें तो बारिश का पानी उसमें जमा हो जाएगा। सबको ये विचार अच्छा लगा। हाथी मिट्टी उठाने लगा, भालू बड़े पत्थर उठाने लगे, बंदर पेड़ों से फल लाकर सबको खिलाने लगे और छोटे जानवर मिट्टी इकट्ठी करने लगे। कई दिनों की मेहनत के बाद तालाब तैयार हो गया। कुछ ही दिनों में बारिश हुई और तालाब पानी से भर गया। अब पूरे जंगल में खुशी फैल गई। शेर ने कहा, आज ये तालाब हमारी एकता और मेहनत की निशानी है। टिंकू मुस्कुराया और बोला, पहले मैं सोचता था कि दूसरों की मदद करना बेकार है, लेकिन अब समझ गया हूँ कि मिलकर काम करने से हर मुश्किल आसान हो जाती है। एक दिन जंगल में शिकारी आ गए और उन्होंने जाल बिछा दिया। दुर्भाग्य से एक छोटा पक्षी उस जाल में फंस गया और जोर जोर से चिल्लाने लगा। टिंकू ने उसकी आवाज़ सुनी और तुरंत चीकू को बुलाया। दोनों ने मिलकर जाल काट दिया और पक्षी को आज़ाद कर दिया। पक्षी खुशी से उड़ गया और बोला, धन्यवाद दोस्तों, तुमने मेरी जान बचा ली। अब सुंदरवन जंगल की पहचान सिर्फ उसकी हरियाली से नहीं बल्कि जानवरों की सच्ची दोस्ती से भी होने लगी। छोटे छोटे जानवर जब भी झगड़ते तो बड़े जानवर उन्हें चीकू और टिंकू की कहानी सुनाते और समझाते कि दोस्ती का मतलब सिर्फ साथ खेलना नहीं बल्कि मुश्किल समय में एक दूसरे की मदद करना भी है। एक शाम सूरज ढल रहा था और आसमान लाल रंग से चमक रहा था। चीकू और टिंकू नदी किनारे बैठे थे। टिंकू बोला, अगर उस दिन तुम मेरी मदद ना करते तो शायद मैं कभी नहीं बदलता। चीकू ने कहा, हर किसी को दूसरा मौका मिलना चाहिए। दोनों दोस्त हंसते हुए अपने घर की ओर चल पड़े और जंगल में फिर से खुशियों की आवाज़ गूंजने लगी।